नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने YouTube चैनल में। दोस्तों आज मैं इनबॉक्सिंग करूंगा एक ट्राईपॉड की, जो मैंने अमेज़ोन से मंगवाया है। इसकी प्राइस है 1538 रुपये। तो ये आप देख सकते हैं। तो मैं इसे अब खोल के आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, तो ये है इसमें का ट्राईपॉड। तो मैं इसको भी ओपन करता हूँ यहाँ से। तो ये आप देख सकते हैं, ये ट्राईपॉड काफ़ी मजबूत ट्राईपॉड है। तो ये आप देख सकते हैं ये। तो मैं इसे आप खोल के यहाँ से दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये इसमें लगा हुआ है हैंडल, जिसे हमें इधर इधर मोड़ना रहता है। कैमरे को चारों तरफ ये मुड़ता है। तो यहाँ पर एक लगा हुआ है, ये आप देख सकते हैं, DSLR कैमरा लगाने वाला। तो मैं इसे खोल के दिखाता हूँ ये कितना बड़ा है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये कितना बड़ा है। ये अभी एक खुला है, मैं दूसरा भी निकाल रहा हूँ। तो ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी बड़ा है और मजबूत भी है। तो इसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये दोस्तों इतना बड़ा है। तो आप यहाँ से हैंडल लगी हुई, इसे आप यहाँ से घुमा भी सकते हैं और इसे ऊपर नीचे यहाँ से कर भी सकते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं। और इसमें ये लगा हुआ है DSLR कैमरा लगाने वाला। तो आपको मैं दिखा दूँ, तो ये है DSLR कैमरा लगाने वाला। तो ये इसी में DSLR कैमरा लगेगा। तो यहाँ पर इसे लगा दिया जाएगा फिर से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं और दिखा दूँ, यहाँ पर एक ये हैंडल लगी हुई है। यहाँ पर ये और भी बड़ा होगा, जो हमसे भी ये बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर ये देख लीजिए, यह निकल रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कितना बड़ा है ये। तो ये दोस्तों इतना बड़ा, ये हमसे भी बड़ा है। तो दोस्तों मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप इसे परचेज़ करके मंगवा सकते हैं। तो ये अब काफ़ी मजबूत है दोस्तों, ये मुझे अच्छा लगा तो मैंने इसको मंगवा लिया। दोस्तों मिलते हैं आप लोगों को अगली वीडियो में। तो दोस्तों मुझे आशा आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आप लोगों को अगली वीडियो में।